खबरों में आगे बढ़ते। कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप कांड के मुख्य आरोपी गोविंदम रंगनाथन को मध्य प्रदेश की परासिया कोर्ट ने 10 दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। आरोपी की पेशी के दौरान कोर्ट परिसर में जमकर हंगामा हुआ है। वकीलों ने रंगनाथन के साथ धक्का मुक्की की है, मुर्दाबाद के नारे लगाए। कई वकीलों ने आरोपी को फांसी की सजा देने की मांग की है और तय किया है कि कोई भी वकील उसकी पैरवी नहीं करेगा। आरोपी ने कोर्ट में बताया कि उसकी दवाइयां 3 राज्यों में सप्लाई होती हैं और अब तक कोई शिकायत सामने नहीं आई है। उसने अपने स्वास्थ्य का हवाला भी दिया। मध्य प्रदेश पुलिस की विशेष एसआईटी रंगनाथन से यहां पर पूछताछ कर रही है। जांच के बाद उस पर चार्जेस जो है वो बढ़ सकते हैं।